Hello and welcome back to Mech Zone. In the previous lecture, we have started off with the last chapter of refrigeration and air conditioning, that was psychrometric processes and air conditioning methods. So we have already done the various psychrometric processes that were taking place, and today we have to start with the second process, that is the humidification and dehumidification. Humidification and dehumidification. So if we see this process, okay, so humidification definitely means we are increasing the humidity, but this process will take place at constant dry bulb temperature. This process will take place at constant dry bulb temperature. Okay, humidity is being increased, that means omega will have to be increased, but at constant dry bulb temperature. For example, if we are going from 1 to 2, if we are going from 1 to 2, then omega is being increased at constant dry bulb temperature. Say this is T1. ठीक है, तो T1 बराबर T2 हो जाएगा, क्योंकि इसी लाइन के अलोंग जा रहे हैं, तो हमारी स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी क्या है, बढ़ रही है और टेम्परेचर हमारा चेंज नहीं हो रहा, यहाँ हमारा ड्राई बल्ब टेम्परेचर है. ठीक है, दिस इज कॉल्ड एज ह्यूमिडिफिकेशन. अगर इसके करस्पॉन्डिंग एंथैल्पी देखें, इसके करस्पॉन्डिंग एंथैल्पी H1, इसके करस्पॉन्डिंग एंथैल्पी देखें तो H2, तो H2 इज ग्रेटर देन H1. एंथैल्पी क्या हो रही है, एंथैल्पी हमारी बढ़ रही है. ठीक है, एंथैल्पी हमारी बढ़ रही है, ओमेगा हमारा कांस्टेंट, ओमेगा क्या है हमारा इंक्रीजिंग कर रहा है, टेम्परेचर क्या है हमारा कांस्टेंट है, और ऊपर जाने में हमारा अगर वेट बल्ब टेम्परेचर की बात करें तो वो भी बढ़ेगा, क्योंकि ऊपर वाले इस डायरेक्शन में हमारी स्पेसिफिक एंथैल्पी, वेट बल्ब टेम्परेचर और स्पेसिफिक वॉल्यूम तीनों ही चीजें इंक्रीज कर जाएंगी. रिलेटिव ह्यूमिडिटी की बात करें तो यहाँ पर जो कर्व होगा और यहाँ पर मान लीजिए कोई कर्व होगा, तो डेफिनेटली हमारी रिलेटिव ह्यूमिडिटी भी ज्यादा होगी. तो ये सारे फैक्टर्स पूछे जा सकते हैं कि ड्यूरिंग अ ह्यूमिडिफिकेशन प्रोसेस व्हाट विल हैपन टू द फॉलोइंग पैरामीटर्स. तो आपको ये देखना पड़ेगा कि कौन से डायरेक्शन में आप मूव कर रहे हैं, उस डायरेक्शन के अकॉर्डिंगली आपको उन पैरामीटर्स का इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग फिनोमेना डिसाइड करना पड़ेगा. अगर मान लीजिए आप यहाँ 2 से 1 पे गए, 2 से 1 पे गए, देन दिस विल प्रोसेस बी ऑफ डीह्यूमिडिफिकेशन. Dehumidification. This is the process of dehumidification. और इसमें उस केस में क्या हो जाएगा, H2 is greater than H1 तो हो गई. ठीक है, तो humidity आपकी decrease हो रही होगी, but at constant dry bulb temperature. ठीक है, तो ये हो गई process हमारी humidification and dehumidification. अब एक यहाँ पर point note करने वाला है, और note करने वाला point ये है कि pure humidification and pure dehumidification are impossible to be achieved. Okay, they are impossible to be achieved, and therefore they are combined with either sensible heating or sensible cooling. Jo pure humidification or pure dehumidification hai, they are impossible to be achieved. So they are actually combined with either sensible heating or sensible cooling. Okay, now we will discuss about the representation of all the above processes. अब हम सारी processes क्या करेंगे, एक chart में देखेंगे. ठीक है, एक diagram के through. मान लीजिए ऊपर जाने में आपका humidification हो रहा है, ये तो आपको पता ही है, नीचे जाने में dehumidification हो रहा है, rightward जाने में sensible heating, leftward जाने में sensible cooling. ठीक है, तो अगर यहां पर जाए इनके बीच में तो क्या हो जाएगा, sensible heating plus humidification. यहां पर जाए तो क्या हो जाएगा, sensible cooling plus humidification. यहां पर जाए तो क्या हो जाएगा, sensible cooling plus dehumidification. और यहां पर जाएंगे तो क्या हो जाएगा, sensible heating plus dehumidification. ठीक है, अब ये कहां यूज होता है sensible heating and humidification, this is actually used in the case of winter AC. This is actually used in the case of winter AC. Sensible heating and humidification. Sensible cooling and dehumidification कहाँ use होता है? This is used in the summer AC. This is used in the summer AC. और ये जो है हमारा sensible cooling and humidification is used in the desert cooler. This is used in the desert
cooler. We have to remember this diagram because this diagram is very, very important, and I'm expecting at least one question of one mark from this section in this GATE 2018. Okay, and please note that desert coolers work best for wet bulb depression value being very, very high. Jab wet bulb depression value bahut bahut high hogi, to hamare desert coolers bahut effectively work karenge. Okay, to ye hamari sari processes thi. Ab jo next hamari process aayegi, adiabatic or chemical humidification and dehumidification. Adiabatic or chemical humidification and dehumidification. Adiabatic or chemical humidification and dehumidification. Adiabatic or chemical ka matlab hota hai, we have to keep the specific enthalpy as constant. H jo hoti hamari is process mein कांस्टेंट होती है. अब देखिए कैसे रिप्रेजेंट करेंगे इसको. ठीक है, मान लीजिए हमारी प्रोसेस हो गई ह्यूमिडिफिकेशन की. सबसे पहले हम मानते हैं ह्यूमिडिफिकेशन के लिए. ठीक है, तो ये है प्रोसेस 1 से 2. अब 1 से 2 अगर इस लाइन के अलोंग आप जा रहे हैं तो यहां पर एच क्या है, एच तो हमारी कांस्टेंट ही है. ऊपर जाने में स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी इंक्रीज भी कर रही है. ठीक है, अगर 1 पॉइंट को बात करें और 2 पॉइंट की बात करें तो 1 पॉइंट पे स्पेसिफिक वॉल्यूम V1, इस पे थी V2. तो स्पेसिफिक वॉल्यूम क्या हो रही है हमारी, स्पेसिफिक वॉल्यूम हमारी डिक्रीज हो रही है इन केस ऑफ ह्यूमिडिफिकेशन. ठीक है, स्पेसिफिक वॉल्यूम इज डिक्रीजिंग, दिस इज रिमेनिंग कॉन्स्टेंट. ड्राई बल्ब टेम्परेचर क्या हो रहा है, इधर जाने पर डिक्रीज, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी इज इंक्रीज. फाइ क्या हो रहा है, phi भी हमारा इंक्रीज कर रहा है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी इज ऑल्सो इंक्रीजिंग. तो एक फैक्टर से रिलेटेड कई सारे फैक्टर्स हैं जो आपको माइंड में रखने पड़ेंगे कि वेदर इट इज इंक्रीजिंग और वेदर इट इज डिक्रीजिंग. ओके, और अगर 2 से 1 चले जाते तो ये प्रोसेस जाती dehumidification. कौन सी वाली dehumidification? एडियाबैटिक और केमिकल dehumidification. एडियाबैटिक और केमिकल dehumidification process हो जाता है. ठीक है, तो आपको dry bulb temperature, specific humidity, dew point temperature, relative humidity, specific enthalpy, specific volume और wet bulb temperature, ये सारे factors देखने पड़ेंगे कि हर process में whether they are increasing or decreasing. ये सारे factors आपको देखने पड़ेंगे कि whether they are increasing or decreasing in a given particular process. ठीक है, ये हो गया. अब हमारा नेक्स्ट जो आता है एक प्रोसेस है एडियाबैटिक सैचुरेशन. ओके, नेक्स्ट वी कम टू एडियाबैटिक सैचुरेशन. एडियाबैटिक सैचुरेशन का मतलब है एंथैल्पी कांस्टेंट रखते हुए उसकी रिलेटिव ह्यूमिडिटी हम कितनी कर दें, 100%. मान लीजिए ये पॉइंट है 1, यहां से आप ले गए इस पॉइंट 2 पर, तो आपने एंथैल्पी को तो कांस्टेंट रखा लेकिन आपने इसकी रिलेटिव ह्यूमिडिटी को कितना कर दिया, 100%. यहां मान लीजिए T1 था, ये था T2, तो ड्राई बल्ब टेम्परेचर तो डेफिनेटली डिक्रीज हो रहा है, ओमेगा हमारी डेफिनेटली क्योंकि ऊपर जा रहे तो इंक्रीज हो रही है, स्पेसिफिक वॉल्यूम जो है हमारा डिक्रीज हो रहा है. ठीक है, वेट बल्ब टेम्परेचर क्या है हमारा, वेट बल्ब टेम्परेचर हमारा कांस्टेंट हो जाएगा क्योंकि स्पेसिफिक एंथैल्पी और वेट बल्ब टेम्परेचर लाइंस यही होती हैं. ठीक है, और ड्यू पॉइंट टेम्परेचर लाइंस कौन सी थी, व्हेन दे आर मूविंग अवे फ्रॉम द सैचुरेटेड कर्व, तो यहां जाने पर बढ़ती है, तो यहां जाने पर क्या हो जाएगा, हम कहां जा रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं, ऊपर जाने पर डेफिनेटली हमारी ड्यू पॉइंट टेम्परेचर लाइंस बढ़ती हैं. ठीक है, तो ड्यू पॉइंट टेम्परेचर भी हमारा बढ़ जाएगा, और स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी की बात करें तो वो भी बढ़ रही है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी की बात करें तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी भी हमारी बढ़ रही क्योंकि हम यहां पर सैचुरेशन ही कर रहे हैं. ठीक है, और ड्यू पॉइंट टेम्परेचर लाइंस हमारा ये इंक्रीजिंग ऑर्डर था. ड्यू पॉइंट टेम्परेचर लाइंस कैसे होती थी, दे आर लाइक हॉरिजॉन्टल लाइंस विच आर नॉन यूनिफॉर्मली स्पेस, और ऊपर जाने पर बढ़ती थी. ठीक है, नेक्स्ट इसमें एक टॉपिक आता है एपरेटस ड्यू पॉइंट. एपरेटस ड्यू
पॉइंट, इसको शॉर्ट में कहते हैं एडीपी, एपरेटस ड्यू पॉइंट। सो एपरेटस ड्यू पॉइंट को हम ऑब्टेन कैसे करेंगे? ठीक है, सो एपरेटस ड्यू पॉइंट इज ऑब्टेन्ड बाय इंटरसेक्शन द कूलिंग एंड डीह्यूमिडिफिकेशन कर्व। एक कूलिंग और डीह्यूमिडिफिकेशन कर्व बनाइए लाइक दिस, ये है 1, 2 ओमेगा ड्राई बल्ब टेम्परेचर, क्योंकि इस डायरेक्शन में जा रहे हैं तो हमारी कूलिंग हो रही है और नीचे आ रहे हैं तो स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी डिक्रीज कर रही है। मतलब ये कर्व कौन सा हो गया, 1 से लेके 2 वाला, कूलिंग एंड डीह्यूमिडिफिकेशन। कूलिंग एंड डीह्यूमिडिफिकेशन कर्व, कूलिंग एंड डीह्यूमिडिफिकेशन लाइन जिस सैचुरेशन पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेगी वही पॉइंट क्या हो जाता है, एपरेटस ड्यू पॉइंट। दिस इज कॉल्ड एज द एपरेटस ड्यू पॉइंट। ठीक है, सो दिस वॉज द एपरेटस ड्यू पॉइंट, और हमने ऑब्टेन कैसे किया, कूलिंग एंड डीह्यूमिडिफिकेशन कर्व को जब हम सैचुरेशन कर्व से इंटरसेक्ट कराएंगे देन वी विल ऑब्टेन द कूलिंग एपरेटस ड्यू पॉइंट। ओके, नेक्स्ट वी स्टार्ट विद बाईपास फैक्टर। Next we start with the bypass factor. So bypass factor represents the loss or uncontacted air. It generally represents the loss or uncontacted air. It represents the loss or the uncontacted air. मान लीजिए आपकी कोई duct है, उसमें आप ये ऐसे कोई coil लगी, अब ये coil heating coil भी हो सकती है, cooling coil भी हो सकती है, ये depend करता है कि आपकी process क्या है। ठीक है, तो यहां से कोई air inlet पे आएगी, ठीक है, यहां से आपकी air outlet पर जाएगी, तो हो सकता है कि पूरी की पूरी air बिना छुए, ऐसा तो होगा नहीं कि पूरी की पूरी एयर बिना छुए निकल जाएगी इस कॉइल को, तो कुछ ना कुछ एयर तो जरूर छुएगी, लेकिन पूरी एयर कभी नहीं छू सकती। तो कुछ एयर जो अनकॉन्टैक्टेड रह गई, वही जो अनकॉन्टैक्टेड लॉस है, दैट विल बी रिप्रेजेंट बाय द बाईपास फैक्टर। अब लॉस कैसे हो रहा है, जब एयर हमारी इसे बिना छुए निकल जाए, तो अगर हम कुछ ऐसा अरेंजमेंट कर सकें कि एयर का जो कॉन्टैक्ट हो इस कॉइल के साथ वो पूरा पूरा हो जाए, तो हमारा बाईपास फैक्टर कम हो जाएगा। तो बाईपास फैक्टर कैसे घटाया जा सकता है, बाय इंक्रीजिंग द कॉन्टैक्ट बिटवीन द एयर एंड द कॉइल। ठीक है, तो ये होता है हमारा बाईपास फैक्टर। अब इसे कैलकुलेट कैसे करेंगे, मान लीजिए जो आपका फ्लूइड इनलेट पे आ रहा है उसका टेम्परेचर है T1, ये है आपकी कॉइल, इसका टेम्परेचर है T3, और एग्जिट पे मान लीजिए टेम्परेचर हो गया T2। मान लीजिए अगर हीटिंग की बात करें, हीटिंग कॉइल का बाईपास फैक्टर, इफ वी आर डिस्कसिंग अबाउट द बाईपास फैक्टर ऑफ द हीटिंग कॉइल, सो बाईपास फैक्टर वुड बी, अब देखिए मान लीजिए जो इनलेट टेम्परेचर आ रहा था वो 20 डिग्री सेंटीग्रेड की फ्लूइड या एयर थी, इसका टेम्परेचर 45 डिग्री सेंटीग्रेड था, तो हमारी कॉइल जो हीट करेगी, तो हीटिंग करने के बाद हमारा टेम्परेचर मान लीजिए बढ़ के हो गया 40 डिग्री सेंटीग्रेड, सो बाईपास फैक्टर वुड बी T3 माइनस T2 अपॉन T3 माइनस T1। दिस इज कॉल्ड एज द बाईपास फैक्टर ऑफ द हीटिंग कॉइल, दिस इज फॉर द हीटिंग कॉइल। ठीक है, अगर कूलिंग कॉइल की बात करें, इफ यू टॉक अबाउट द कूलिंग कॉइल, उसमें क्या हो जाएगा, मान लीजिए ये इनलेट टेम्परेचर था T1, ये टेम्परेचर था T3, ये टेम्परेचर आया सॉरी ये टेम्परेचर था T3, ये टेम्परेचर था T2। अब कूलिंग कॉइल के केस में क्या होगा, मान लीजिए आपकी जो एयर आ रही है 40 डिग्री सेंटीग्रेड पे, इसका टेम्परेचर 15 डिग्री सेंटीग्रेड पे था, तो जो आउटलेट टेम्परेचर मान लीजिए हो गया 20 डिग्री सेंटीग्रेड। अब क्योंकि ये कूलिंग कर रही है तो ये टेम्परेचर कम होगा कुछ और हो जाएगा 20, पूरा का पूरा 15 इसलिए नहीं हुआ क्योंकि इसका कुछ लॉसेस भी होंगे, कुछ एयर जो होगी वो अनकॉन्टैक्टेड रह जाएगी। अब यहां से बाईपास फैक्टर क्या हो जाएगा, बाईपास फैक्टर वुड बी T2 माइनस T3 अपॉन T1 माइनस T3, पहले वाले फॉर्मूले का उल्टा हो गया। देखिए कूलिंग में क्या होगा, डायरेक्ट उल्टा हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया आपका बाईपास फैक्टर ऑफ द कूलिंग कॉइल, और एफिशिएंसी क्या होती है, एफिशिएंसी इज इक्वल टू 1 माइनस बाईपास फैक्टर, एफिशिएंसी होती है हमारी 1 माइनस बाईपास फैक्टर। वी हैव टू रिमेंबर ऑल दीज थ्री फॉर्मुलेज बिकॉज इस पे भी कई बार डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, एक एक नंबर या दो दो नंबर के। ठीक है, तो वी हैव टू डेफिनेटली रिमेंबर दीज फॉर्मुलेज। ओके,
we come to the last topic of this chapter, that is sensible heat factor. SHF is called as the sensible heat factor. The sensible heat factor is equals to sensible heat upon total heat. और हमने अपने रेफ्रिजरेंट्स में पढ़ा था कि प्राइमरी रेफ्रिजरेंट्स रिमूव द लैटेंट हीट, पर सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट्स रिमूव द सेंसिबल हीट. ठीक है, तो ये हो गया आपका सेंसिबल हीट फैक्टर, विच इज इक्वल टू द सेंसिबल हीट डिवाइडेड बाय द टोटल हीट. और टोटल हीट क्या होती है यहाँ पे, टोटल हीट इज इक्वल टू सेंसिबल हीट प्लस लेटेंट हीट. दिस इज द फॉर्मूला फॉर टोटल हीट. और एक होता है लैटेंट हीट फैक्टर. तो लैटेंट हीट फैक्टर क्या होता है, लैटेंट हीट अपॉन टोटल हीट, लैटेंट हीट अपॉन टोटल हीट. ठीक है, तो ये फॉर्मूले हमें याद रखने पड़ेंगे, क्योंकि ये भी एक एक नंबर है, पूछे जा सकते हैं. ठीक है, और अब मैं देखता हूँ कि शायद हमारे लेक्चर्स जो हैं ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुके हैं, और बहुत जल्दी हम लोग इन सारे लेक्चर्स को अपलोड भी कर लेंगे. अब एक मैं आपको न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से एक बस छोटा सा टॉपिक ये है. मान लीजिए कोई एक स्ट्रीम आ रही है किसी फ्लूइड की, एम नॉट उसका मास फ्लो रेट है, एच नॉट एंथैल्पी है, ओमेगा नॉट स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी, और टी नॉट उसका टेम्परेचर. और एक दूसरी स्ट्रीम आ रही है एम आई एच आई ओमेगा आई टी आई की, ठीक है, और फाइनली ये मिलके एक अलग तीसरी स्ट्रीम बना रही है, सच दैट इसमें एम एच टी और ओमेगा है. तो कुछ पॉइंट्स हैं न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए जो आपको पता होने चाहिए. पहला पॉइंट जो होगा एम नॉट प्लस एम आई बराबर एम, ये वाला प्लस ये वाला मास बराबर ये वाला मास, और एम नॉट एच नॉट प्लस एम आई एच आई एम आई इज इक्वल टू एम एच. ठीक है, और एम जीरो टी जीरो प्लस एम आई टी आई इज इक्वल टू एम इन टू टी. ठीक है, और एम नॉट ओमेगा नॉट प्लस एम आई ओमेगा आई इज इक्वल टू एम इन टू ओमेगा. ठीक है, सो दीज आर द पॉइंट्स विच यू नीड टू रिमेंबर फॉर सॉल्विंग द न्यूमेरिकल्स. ठीक है, तो विद दिस वी कम टू द एंड ऑफ द एंटायर सब्जेक्ट ऑफ रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग. देर आर अबाउट आई थिंक 8 लेक्चर्स हैं, शायद 8 या 9 लेक्चर्स हैं. ठीक है, एंड यू हैव टू गो थ्रू ईच एंड एवरी लेक्चर, नॉट वंस नॉट ट्वाइस बट मेनी टाइम्स इन ऑर्डर टू क्लियर योर कॉन्सेप्ट्स, बिकॉज ये बहुत बहुत सिंपल सब्जेक्ट है और इसमें प्रॉब्लम भी ज़्यादा भारी नहीं पूछे जाते, लेकिन अगर आपको आइडिया नहीं होगा तो आप प्रॉब्लम्स नहीं कर पाएंगे. और मैंने सारा का सारा सब्जेक्ट बहुत कम लेक्चर्स में समेटने की कोशिश की है. सो आई विश यू ऑल द बेस्ट एंड यू विल डेफिनेटली स्कोर 100% मार्क्स इन योर एटलीस्ट रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग में तो आएंगे ही. बाकी हमारा फ्लूइड मैकेनिक्स भी खत्म हो चुका है, हीट ट्रांसफर भी खत्म हो चुका है. द नेक्स्ट सब्जेक्ट दैट वी आर गोइंग टू स्टार्ट विल बी स्ट्रेंथ ऑफ मटीरियल्स अलॉन्ग विद द आईसी इंजन्स. हम लोग दोनों उसको पैरेलली शुरू करेंगे. सो टिल देन थैंक यू फॉर सब्सक्राइबिंग आवर चैनल. प्लीज गो थ्रू ऑल द वीडियोस एंड टेल अदर्स ऑल्सो. वी हैव द एंटायर स्टडी मटीरियल फॉर द वेरियस एग्जामिनेशंस व्हिच इज एब्सोल्युटली अवेलेबल फ्री ऑफ कॉस्ट ऑन आवर चैनल, एंड वी हैव गिवन इन द डिस्क्रिप्शन सेक्शन, यू कैन डाउनलोड फ्रॉम देयर एंड स्प्रेड टू द होल कंट्री. सो थैंक यू.